ये है दालचीनी और ये है शहद। इन दोनों को तो आप पहचानते होंगे। इन दोनों के कॉम्बिनेशन आजकल काफी ट्रेंड में है, खासतौर पर अमेरिका, कनाडा जैसे देशों में बहुत अधिक इनकी चर्चा हो रही है, क्योंकि ये ऐसा कमाल का कॉम्बिनेशन है जो आपकी एडी से लेकर चोटी तक की समस्या में काम आता है। 1-2 ग्राम के करीब दालचीनी पाउडर और 1 छोटा चम्मच के करीब शहद, इनको गुनगुने पानी के साथ सुबह खाली पेट अगर लिया जाए तो शरीर की चर्बी कम होती है। और चाहे तो दिन में 2 बार भी इसका प्रयोग कर सकते हैं, पर ध्यान रखें खाने से पहले करना है और पानी इतना ही गर्म होना चाहिए कि वो शरीर के तापमान से अधिक ना हो। केवल इतना ही नहीं, हमारी स्किन हेल्थ के लिए भी